जब सब कुछ देकर भी कोई अपना ना बन पाए तो मेरी ये 4 बातें याद रखना। नंबर 1, अपनी कीमत वहां मत दिखाओ जहां तुम्हारी कदर ही नहीं। नंबर 2, जो तुम्हें खोकर भी शांत है उसे दोबारा पाने की कोशिश मत करना। नंबर 3, जिसे तुम्हारी सच्चाई नजर नहीं आती उसे साबित करने में वक्त बर्बाद मत करो। नंबर 4, कभी पीछे मत देखो, जो गया वो तुम्हारे भविष्य के लिए जरूरी नहीं था। चाणक्य कहते हैं, जो तुम्हें छोड़ दे उसे याद करना भी